बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं अब्दुल्ला इदरीस एक नए दिन, एक नई वीडियो और एक नई रेसिपी के साथ आप सब दोस्तों को लाहौरी जायके में खुशामदीद कहता हूँ। गाइस, आज हम लोग बनाएंगे चिकन सैंडविच। बहुत ही मज़े का बनता है, बहुत ही आसान सी रेसिपी है इसकी। ये आप लोग बच्चों को भी, स्कूल जाने वाले जो बच्चे हैं उनको टिफ़िन में भी डाल के दे सकते हैं। तो बहुत ही आसान सी रेसिपी है इसकी। तो वीडियो शुरू करने से पहले आप सब दोस्तों से रिक्वेस्ट है, आपको अगर मेरी वीडियो अच्छी लगे इसे लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा दोस्तों और फैमिली मेम्बर्स के साथ, और मेरे चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कीजिएगा गाइस। साथ बने हुए बेल आइकन को भी प्रेस कीजिएगा ताकि हमारी आने वाली जितनी भी वीडियोज़ हैं उसके नोटिफिकेशन आपको टाइम पे मिले। और कमेंट्स करके अपनी फीडबैक लाजमी दीजिएगा गाइस, और हमें बताइएगा हमारी वीडियो आपको कैसी लगी। तो चलिए शुरू करते हैं और देखते हैं चिकन सैंडविच बनाने के लिए हमें किन किन चीज़ों की ज़रूरत है। तो गाइस, चिकन सैंडविच के लिए हमने ब्रेड ले लिए, इसके साथ हमने नमक और काली मिर्च ले लिए, बंद गोभी ले लिए और इसे बारीक से काट लिए, फ्रेश क्रीम ले लिए और चिकन को हमने उबाल के और उसके रेशेस कर लिए। तो चलिए गाइस शुरू करते हैं हम लोग चिकन सैंडविच। तो गाइस, एक बोल ले लिया हमने, उसमें चिकन ऐड करेंगे जो हमने उबाल के उसके रेशे बना लिए थे। गाइस, ये बंद गोभी हमने बारीक से काट ली थी, ये हम लोग इसमें ऐड कर देंगे। तो गाइस, नमक थोड़ा सा ऐड कर लेंगे इसमें, काली मिर्च है पाउडर बनाया हुआ है ये हम लोग ऐड करेंगे इसमें, और इसे हम लोग अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो गाइस, ये फ्रेश क्रीम हमने ले ली है, ये हम लोग इसमें ऐड करेंगे। फ्रेश क्रीम ऐड करने के बाद इसे अच्छे से हम लोग मिक्स कर लेंगे। तो गाइस, बहुत ही अच्छे से मिक्स हो चुका हुआ। तो अब हम इसे ब्रेड पे लगाते हैं, सैंडविच बनाते हैं। तो गाइस, इस तरह से इसकी हम लोग फिलिंग कर लेंगे। तो गाइस, फिलिंग होने के बाद हम लोग दूसरी ब्रेड इसके ऊपर इस तरह से रख देंगे, और ये इसके किनारे हम लोग उतार लेंगे इस तरह से। ये किनारे हम लोग इस तरह से उतार लेंगे और इसको दरमियान में से हम लोग ऑफ कर देंगे। तो गाइस, आप लोग देख सकते हैं ये माशाल्लाह से चिकन सैंडविच बन के हमारा बिल्कुल रेडी हो चुका हुआ है। इसी तरह से हम लोग इसके बाकी के भी जो है ना वो सैंडविच तैयार कर लेंगे। ये आप लोग बच्चों को भी स्कूल में टिफ़िन के साथ दे सकते हैं। गाइस, माशाल्लाह से सैंडविच बनके हमारे रेडी हो रहे हैं। बहुत ही क्रीमी से सैंडविच बन रहे हैं, आप लोग देख सकते हैं माशाल्लाह। आप लोग इसे घर पे लाजमी ट्राई कीजिएगा। तो ये आप लोग देख सकते हैं माशाल्लाह से बहुत ही क्रीमी सा, बहुत ही यम्मी सा ये बन रहा है। आप लोग इसे घर पे लाजमी ट्राई कीजिएगा, ये बच्चों के लिए बहुत ही हेल्दी फूड है। तो गाइस, आप लोग देख सकते हैं माशाल्लाह से चिकन सैंडविच बनके हमारा बिल्कुल रेडी हो चुका हुआ है। आप लोग इसे घर पे लाजमी ट्राई कीजिएगा, बच्चों के लिए बहुत ही मुफीद है, हेल्दी फूड है। ये आप लोग देख सकते हैं माशाल्लाह से क्रीमी सा है और बहुत ही यम्मी सा बना है। ये आप लोग बच्चों को, स्कूल जाने वाले जो बच्चे हैं इन्हें टिफ़िन में भी दे सकते हैं डाल के। बहुत ही अच्छे से बना है और आसान सी रेसिपी है इसकी, ज़्यादा मेहनत भी आपको नहीं करनी पड़ेगी, बहुत ही कम इंग्रेडिएंट इसमें इस्तेमाल होते हैं। तो गाइस, आप लोगों को अगर मेरी वीडियो अच्छी लगे इसे लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा दोस्तों और फैमिली मेम्बर्स के साथ, और मेरे चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कीजिएगा। तो हमने इसके साथ फ्रेश क्रीम भी रखी हुई है गाइस। अगर आपको लगे कि इसमें क्रीम कम है, पहली बात तो ये क्रीम माशाल्लाह से सही है इसके अंदर भी, लेकिन अगर आपको लगे या आपको क्रीम और ज़्यादा खाने का दिल करे, मेरे मुंह में तो अभी से पानी आ रहा है भाई, तो आप लोग क्रीम इसके साथ रख सकते हैं। इसके साथ केचप भी रख सकते हैं, लेकिन हमने सिर्फ क्रीम का इस्तेमाल किया है।
गाइस माशाल्लाह बहुत ही टेस्टी है। इसमें से हमने जो काली मिर्च पाउडर ऐड किया है उसका अलग से टेस्ट आ रहा है गाइस। क्रीम का अलग से, हर चीज़ का अलग अलग फ्लेवर आ रहा है इसमें। बंद गोभी जो हमने ऐड किया उसका भी अलग से फ्लेवर आ रहा है। आप लोग इसे घर पे लाजमी ट्राई कीजिएगा। इसी के साथ मैं अब्दुल्ला इदरीस आपसे इजाज़त चाहता हूँ। अपना और अपने घर वालों का बहुत ज़्यादा ख्याल रखिएगा। मुझे अपनी दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।